गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स। ये आपकी क्लास LKG की इंग्लिश की बुक है। आज मैं आप लोगों को इसका चैप्टर 4 है साउंड ऑफ वावेल ए। ये फर्स्ट पैराग्राफ कंप्लीट हो गया था। सॉरी, कंप्लीट नहीं हुआ था। ये हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। लेट्स नाउ रीड सम वर्ड्स एंड वावेल ए विथ वावेल ए। मतलब कि चलें नाउ रीड, मतलब कि अब ये इसे पढ़ते हैं। सम वर्ड्स मतलब कुछ शब्दों को विद द वावेल, मतलब वावेल के साथ, मतलब वावेल वाले कुछ शब्दों को चले रीड करते हैं। बैट, ये आपका क्या पिक्चर में दिख रहा है? बैट दिख रहा है। क्या है? बैट। बैट मीन्स क्या होता है? बल्ला। BAT बैट। बैट मीन्स बल्ला। यहाँ पे आपको रेड डॉट दिख रही है ना, रेड से राइट हुआ है क्या? ए। तो क्योंकि ए राइट हुआ इस वजह से, क्योंकि यहाँ पे हम वॉवेल ए के बारे में हम लोगों को पढ़ना है, उसके बारे में जानकारी हासिल करना है। चले, इसलिए आप देखेंगे कि यहाँ पे पूरे जितने भी वर्ड्स हैं, जितना भी रेड डॉट हुआ है, सारा क्या है? ए। रेड पेन से राइट जितना भी हुआ है सब वॉवेल ए है। क्या है? वॉवेल ए। आप इसे आसानी से इजली इसे आप पहचान सकते हैं। BAT बैट। बैट मीन्स बल्ला। ये आपको क्या दिख रही है पिक्चर में? क्या किस चीज़ की पिक्चर है? बिल्ली की ना। तो इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? इंग्लिश में कैट। CAT कैट। कैट मीन्स बिल्ली। यहाँ भी ए आपका वॉवेल है। कैट में ए जितना है, ये इस पूरी पिक्चर में जितने भी ए है सब आपके वॉवेल हैं। वॉवेल ए। नेक्स्ट पिक्चर है आपकी चूहे की। रैट। रैट मीन्स चूहा। RAT रैट। रैट मीन्स चूहा। ये आपका मैड। MAD मैड। मैड मीन्स पागल होता है। सैड। SAD सैड। सैड मीन्स दुखी, मतलब दुखी हो या दुख में हो। ग्लैड। ग्लैड मीन्स खुश। GLAD ग्लैड। ग्लैड मीन्स खुश। ये आपका क्या है पिक्चर में? आप तो इसे पहचान ही रहेंगे क्योंकि स्टूडेंट्स को ये मालूम है कि ये क्या है? बैग है, और बिना बैग के वो स्कूल नहीं जा सकते। BAG बैग। बैग मीन्स बस्ता। ये है आपका टैग। TAG टैग। टैग मीन्स टैग होता है जो कि कपड़े वगैरह में आप जैसे जो चीज़ें न्यू आप मॉल वगैरह या कहीं से भी आप मतलब इसको परचेस कर रहे हैं, ख़रीद रहे हैं, तो आपको पता होगा कि उसमें टैग लगे होते हैं। ये जो बैलून है आपका, ये कितने रुपए का है? 5 रुपीज़ का है। ये आपकी क्या है? मैट हमारी है। क्या है? मैट। मैट मीन्स चटाई। MAT मैट। मैट मीन्स चटाई। चलिए नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। ये हमारा क्या है? फोनेटिक गेम, मतलब कि ध्वनि संबंधी गेम। मतलब कि फोनेटिक मिस होता है, मतलब ध्वनि। ध्वनि में साउंड, साउंड रिलेटिव्स गेम यहाँ पे दिए गए हैं, ध्वनि संबंधी गेम। ये पिक्चर आपको दिख रही है कि एक जो मैन है वो फैन लिए हुए वैन के पास जा रहे हैं। ए मैन रन विद ए फैन टूवर्ड ए वैन। मतलब ए मैन, एक आदमी रन मतलब जा रहा है, विद ए फैन, फैन के साथ, टूवर्ड ए वैन मतलब वैन की ओर। मतलब एक आदमी एक फैन पंखा लिए हुए वैन की तरफ, गाड़ी की तरफ जा रहा है। ए बिग कैट वियरिंग ए हैट सैट ऑन ए मैट विथ ए बैट वेटिंग फॉर द रैट। ए बिग कैट एक बड़ी बिल्ली, वेयरिंग ए हैट टोपी पहने हुए, सैट ऑन ए मैट चटाई के ऊपर बैठी हुई, विथ ए बैट मतलब बैट के साथ, वेटिंग फॉर द रैट चूहे के इंतज़ार में। मतलब एक बड़ी बिल्ली टोपी पहने हुए चटाई पर बैठी है एक बैट के साथ चूहे के इंतज़ार में। ए बैड लैड was very sad a bad lad was very sad for he was beaten by his dad।
ए बैड लैड मतलब एक बुरा लड़का, वॉज वेरी सैड बहुत दुखी है, ही है फॉर ही वॉज द बीटिंग बाय हिज डैड मतलब कि अपने पिता के मार से, मतलब कि एक बुरा लड़का बहुत दुखी है अपने पिता के मार से। तो आपका जो चैप्टर है यहीं पे कंप्लीट हुआ। आप इसको अच्छे से लर्न करें, रीड करें एंड समझें।